वृत्ति प्रभाकर वृत्ति प्रभाकर ग्रंथ ने पेज नंबर एक सौ चौरानवे और एक सौ चौरानवे पेज के ऊपर बीच में ही लिखिए याते अभाव ध्यान इंद्रिय जन्य नहीं किंतु योग्यानुपलब्धि उपलब्धि नाम पृथक प्रमाण जन्य है लग गया तो सिद्धांति बोल रहे हैं क्या कि अभाव का ध्यान इंद्रियजन्य नहीं किंतु योग्यानुपलब्धि नाम पृथक प्रमाण से जन्य स्वतंत्र प्रमाण है योग्युपलब्धि नाम का अनुपलब्धि नाम का उससे अभाव का ध्यान होता है क्यों याते अर्थात जो दोष दिखाए थे अनुपलब्धि प्रमाण को स्वतंत्र मानने में उन सभी दोषों का क्या कर दिया निराकरण कर दिया और यह भी बात बताई थी उन पूर्व पक्षियों ने कि वेदांत मत में अनुपलब्धि प्रमाण मानने वाले के मत में गौरव आता है किंतु विचार किया तो गौरव आदि दोष भी वेदांत मत में नहीं है अपितु जो लोग क्या इंद्रिय के द्वारा ही अभाव का प्रत्यक्ष अभाव का ज्ञान मानते हैं उनके पक्ष में ही दोष आते हैं इन सभी बातों को दिखा दिया इसलिए अब कर याते इसलिए अभाव ज्ञान इंद्रिय जन्य नहीं किंतु योग्युपलब्धि नाम योग्युपलब्धि नाम का स्वतंत्र पृथक प्रमाण उससे जन्य है कौन अभाव का जहां प्रतियोगी होता तो ताका उपलब्ध होता इस रिपोर्ट से प्रतियोगी के आरोप उपलब्ध का आरोप होवे जाए तो वहां पर प्रतियोगी है नहीं ठीक किंतु प्रतियोगी होता तो ऐसा प्रतियोगी का आरोप करने पर यदि उपलम्ब का आरोप हो सकता है किंतु उपलब्ध नहीं हो रहा है उपलम्ब नहीं मतलब उपलब्ध का अभाव अर्थात अनुपलम्ब तो वह अनुपलंब उसी को कहते अनुपलब्धि फिर उससे निश्चय होता है कि यहाँ अभाव है कि है नहीं यदि घटक अभाव नहीं होता भूतल पर तो घटक उपलम्ब होता अभाव नहीं होता ना मतलब घट होता तो घटका क्या होता उपलम्ब होता किंतु उपलम्ब मतलब का ध्यान हो रहा है क्या नहीं उपलम्ब का अभाव अतः अभाव का निश्चय बात समझ में आई पंगे की जहाँ प्रतियोगी होता तो ताका उपलम्ब होता इस रीति से प्रतियोगी के आरोप दे उपलम्ब आरोप हो प्रतियोगी का आरोप करने पर उपलम्ब का आरोप हो सकता है जहां पर वही पर उस योग्यानुपलम्ब से अभाव का क्या होता है निश्चय प्रतियोगी क्या उपलब्ध का रूप हो तो अभाव का ध्यान अनुपलब्धि प्रमाण जन्य है बराबर अंधकार में घटाभाव का अनुमान आदि जन्य अंधकार में घटा का ध्यान कैसा है अनुमान से प्रत्यक्ष नहीं क्योंकि वहां पर घट होता तो उसका उपलब्ध होता इस प्रकार से प्रतियोगी का अवरोप करने पर उपलब्ध कार्य होता है क्या नहीं होता है और अंधकार में घटा भाव का ज्ञान अनुमान आदि जन्य है कहेते कैसे कहे अंधकार में घट होता तो ताका उपलब्ध होता इस रीति से घटरूप प्रतियोगी के आरोप थे घट के उपलब्ध का आरोप संभव है घटरूप प्रतियोगी का क्या किया आरोप किंतु उपलब्ध का होता है क्या क्योंकि वहां पर अंधकार में घट रहने पर भी उसका उपलब्ध नहीं होता है है कि नहीं अतः प्रतियोगी का आरोप करने पर उपलब्ध का आरोप नहीं हो पा रहा है अतवा अनुपलब्ध ही नहीं है अनुपलब्धि नहीं है जिससे अभाव का निश्चय हो सके ठीक है तो भी अभाव का ज्ञान होता है क्यों अनुमान प्रमाण से लग गया पंक्ति देखिए अंधकार में घट होता तो ताका उपलम्ब होता इस से घटके रूप प्रतियोगी के आरोप थे घटके उपलब्ध का आरोप संभव नहीं लग गया में जितने अभावन के ज्ञान इंद्रिय जन्य है उतने ही ज्ञान वेदांत मत में केवल अनुपलब्धिजन्य है निर्णय हो गया क्या अन्य मत में मतलब नहीं के मत में जितने भी अभाव के ज्ञान कैसे होते हैं अनुपलब्धि सॉरी इंद्रिय जन्य वो सभी हमारे मत में अनुपलब्धि इस रीति से अन्य मत में जितने अभाव के ज्ञान इंद्रिय जन्य है उतने ही ज्ञान वेदांत मत में केवल अनुपलब्धि जन्य है नैयिक मत में इंद्रिय करण है कारण है तो करण करना मत में इंद्रिय कारण है अनुपलब्धि सहकारी कारण है लग गया इंद्रियन और अनुपलब्धि सहकारी कारण किन के मत में नैयिकों के मत में सहकारी कारण है या तो इंद्रिय में प्रमाणता नहीं अभाव ज्ञान के लिए प्रमाण नहीं है कौन इंद्रिय घटाधिक का ज्ञान के लिए प्रमाण है कौन इंद्रिय किनके मत में सॉरी क्या नैयिक मत में इंद्रिय करण है लग गया अनुपलब्धि सहकारी कारण है या इंद्रिय में प्रमाणता है इंद्रिय में क्या है प्रमाणता है किसके प्रति अभाव के प्रति ज्ञान के, के लिए प्रमाण कौन इंद्रिय किनके मत में एक मत या तो इंद्रिय में प्रमाणता है अनुपलब्धि में प्रमाणता नहीं यह कहना है क्योंकि अभाव का ज्ञान उनके मत में इंद्रिय से होता है अनुपलब्धि से नहीं अभाव ज्ञान के लिए प्रमाण नहीं है कौन अनुपलब्ध प्रमाण है कौन इंद्रिय ऐसा या कि इंद्रिय में प्रमाणता है लगा इतना आगे वेदांत मत में अवेदांत-मत इसको उल्टा हो जाएगा वेदांत मत में अनुपलब्धि में प्रमाणता अधिक मान्य हो गए बराबर वेदांत मत में और प्रमाण बढ़ गया कौन सा अनुपलब्धि नाम का अभाव के लिए वेदांत मत में अनुपलब्धि में प्रमाणता अधिक माननी हो गए अनुपलब्धि स्वरूप से दोनों मत में सिद्ध है स्वरूपता अनुपलब्धि तो दोनों में मत में है फर्क इतना ही है कि नैयायिक अनुपलब्धि को सहकारी कारण मानते हैं और वेदांति उसको प्रमाण मानते हैं इतना ही फर्क है अनुपलब्धि का स्वरूप दोनों मत में समान है और दोनों को भी अनुपलब्धि मानना ही पड़ रही है फर्क कितना हुआ कि नहीं एक सहकारी कारण मानते अनुपलब्धि को और वेदांत मत में प्रमाण है वेदांत मत में अनुपलब्धि में प्रमाणता अधिक मान्य हो गए अनुपलब्धि स्वरूप से दोनों मत में सिद्ध है लग गया न्याय मत में सॉरी न्याय मत से विशेषता संबंध को ज्ञान की कारणता अधिक मान्य हो गए है न्याय मत में अधिक मानना पड़ रहा है किनको? को। ठीक वही दे रहे कैसे न्यायमत ने विशेषणता संबंध को क्योंकि अभाव का अधिकरण के साथ संबंध बताया है कौन सा और वो प्रत्यक्ष के लिए भी कारण मानना पड़ रहा है किनको नहीं एक न्याय मत ने विशेषणता संबंध को ज्ञान की कारणता कारणता अधिक मान्य हो गए विशेषणता संबंध स्वरूप से अधिकरण अभाव का दोनों मत में सिद्ध है लग गया पीछे की पंक्ति को देखिए तैसे न्याय मत में मिला विशेषणता संबंध को विशेषणता संबंध में क्या ज्ञान की कारणता ज्ञान का कारण जैसे संयुक्त संबंध है जैसा समय संबंध है चक्षु का घट के साथ संयोग होता है तो घट का ज्ञान होता है कि नहीं संयोग संबंध भी कारण हुआ कि नहीं ज्ञान के लिए और रूप का ज्ञान होता है चक्षु संयुक्त तो समय संबंध से तो ज्ञान के लिए कारण समय भी है उस प्रकार न्याय मत में ज्ञान की कारणता जैसी संयोग आदि में है वैसी विशेषता संबंध में भी माननी पड़ती तो है बराबर और फिर विशेषता संबंध वस्तु वैसा देखा जाए दोनों मत में है किसका किसके साथ अभाव का अधिकरण के साथ विशेषता संबंध न्याय मत में भी है वेदांत मत ने भी है। फिर न्याय न्यायिकों को अधिक क्या मानना पड़ रहा है न्याय की कारणता उसमें माननी पड़ रही है और वेदांतियों को अभाव का अधिकरण के साथ विशेषता संबंध मानने पर भी वह संबंध ज्ञान के लिए कारण है ऐसा मानना नहीं पड़ता है किनको वेदांतियों बात समझ में आई देखो भाई गए और विशेषता संबंध स्वरूप से स्वरूपता अधिकरण अभाव का दोनों मत में सिद्ध है इस रीति से वेदांति को अनुपलब्धि में प्रमाणता अधिक माननी है, है कि नहीं वेदांती लोगों को अनुपलब्धि में प्रमाणता अधिक मानना पड़ रही है और नयिको को विशेषता संबंध हां में संबंध में ज्ञान की कारणता अधिक माननी पड़ रही है तो एक ऐसी बात हो गई तुमको इस बात ये यह बात अधिक मानना पड़ रही है हमको यह बात माननी अधिक माननी पड़ रही है लागव गौरव समान इस रीति वेदांति को अनुपलब्धि में प्रमाणता अधिक माननी और कु विशेषणता संबंध में ज्ञान की कारणता अधिक माननी लग गया कि नहीं तो दोनों में नहीं? या तो लाघव गौरव किसी नहीं। नहीं को लागव नहीं न इनको लाघव है न उनको गौरव है न इनको लाघव है न उनको गौरव है दोनों को समान ही दोनों की समान कल्पना है लग गया तथापि अभाव ज्ञान की करणता इंद्रिय में नैयिक अभाव ज्ञान की करणता किससे मानना पड़ रही है इंद्रिय में जो कि वेदांतियों को मानने की जरूरत नहीं है वो अधिक मानना पड़ रहा है किनको नई अतः गौरव किन के मत में आएगा नहीं नई तथा अभाव ज्ञान की करणता इंद्रिय में नहीं नैिक अधिक कहे यह किन के मत में गौरव है और वायु में रूपा भाव का ज्ञान नेत्र व्यापार से बिना भव्य वायु में रूपा भाव का ज्ञान करने के लिए नेत्र कोई खोलता है क्या नहीं नेत्र का व्यापार के बिना भी हो जाता है वायु में भाव का ज्ञान नेत्र व्यापार से बिना हो गए और ताकू नहीं आई चाक्षुष ज्ञान कह है यद्यपि चाक्षुष ज्ञान उसको नहीं करना चाहिए यदि वायु में रूपा का ज्ञान करने के लिए अवश्य रूप से नेत्र सबको खोलना ही पड़ते तब तो उस वायु में रूपा का ज्ञान चाक्षुष है यह कहना नैयिकों का ठीक होता किंतु नेत्र खोले बिना भी, भी वायु में क्या होता है, बाँगा बाँगा होता है। तो भी उसको नह दे? दे है तो उनके मन में और ताकू नाव का ध्यान भी नेत्र से बिना होवे में परमाणु महत्वाभाव का ध्यान करने के लिए नेत्र खोलना पड़ता है क्या परमाणु में महत्वाभाव का ध्यान भी नेत्र जापार से बिना होवे है लग गया ताकु नहीं है एक चाक्षुष ज्ञान कह उसको नहीं उसको भी नहीं है क्या कहते हैं चाक्षुष ज्ञान इस रीति से अनेक स्थान में जिस इंद्रिय के व्यापार बिना जो अभाव का ज्ञान होवे गए ताकु तीस इंद्रिय जन्य कह है बहुत जगह नहीं है उन्हें गड़बड़ कर दिया है क्या अनेक जगह पर जिस इंद्रिय के व्यापार बिना इंद्रिय का व्यापार नहीं हो रहा है तो भी क्या कह दिया है? हाँ पंक्ति देखिए इस रीति से अनेक स्थान में जिस इंद्रिय के व्यापार बिना जो अभाव ज्ञान हो गए अभाव ज्ञान करने के इंद्रिय का व्यापार है नहीं है इंद्रिय के व्यापार बिना ही क्या हो रहा है आगे। आगे। अभाव का ज्ञान हो गए ताकि उसको भी नहीं एक बोली क्या कर दिया इस इंद्रिय जन्य कह है उस इंद्रिय से जन्य ऐसा कह दिया जैसे अभी उदाहरण दो दिया ऊपर वायु में प्रभाव का ध्यान नेत्र के व्यापार बिना होता है तो भी चाक्षुष कह दिया परमाणु का ज्ञान है कि नहीं क्या नेत्र के व्यापार बिना होता है तो भी उसको कह दिया क्या चाक्षुष। चाक्षुष। सो अनुभव है जिस इंद्रिय व्यापार से जो ज्ञान होवे तिस इंद्रिय जिन्हे सो ज्ञान होवे सीधी बात क्या जिस इंद्रिय व्यापार से किसी भी ज्ञान करने के लिए इंद्रिय का व्यापार हो रहा है समझना चाहिए वह ज्ञान उस इंद्रिय से जन्य है और इंद्रिय के व्यापार बिना ही वो ज्ञान होता है तो उसका मतलब उस इंद्रिय जन्य नहीं जिस इंद्रिय व्यापार से जो ज्ञान होवे तिस इंद्रिय हो हो जन्य सो ज्ञान होवे जिस इंद्रिय के व्यापार बिना जो ज्ञान होवे तिस इंद्रिय जन्यता ज्ञान को माने तो सकल ज्ञान सकल इंद्रिय जन्य हुए चाहिए ये दोष आएगा पंक्ति देखिए जिस इंद्रिय के व्यापार बिना मिल गया इंद्रिय का व्यापार नहीं हो रहा है तो भी कह दिया वो ज्ञान कैसा है उस इंद्रिय जन्य है तब तो सभी ज्ञान सभी इंद्रिय जन्य होने क्योंकि इंद्रिय का व्यापार बिना भी, भी क्या मानते हो आप उस इंद्रिय से जन्य है कि नहीं वही कह रहे जिस इंद्रिय के व्यापार बिना जो ज्ञान होवे लग गया तिस तिस आगे क्या है थोड़ा बदल करेंगे आगे पीछे करना है आगे है पीछे। इंद्रिय जन्यता माने तो ऐसा समझ में है देखिए जिस इंद्रिय के व्यापार बिना जो ज्ञान होवे तीस ज्ञान को इंद्रिय जन्यता माने तो सकल ज्ञान सकल इंद्रिय जन्य हुए घट्य रूप का ज्ञान भी क्या तो से मानना मानना चाहिए क्योंकि व्यापार इंद्रिय के व्यापार बिना भी ज्ञान हो सकता है उस इंद्रिय से तो कोई भी इंद्रिय से कोई भी ज्ञान मानना चाहिए ऐसा तो होता है क्या नहीं सकल ज्ञान सकल इंद्रिय जन्य हुए चाहिए याते अभाव का ज्ञान इंद्रिय जन्य है यह नहीं नैयिक मत समीचीन नहीं अभाव इंद्रिय जन्य नहीं है किंतु नैया मानते अतः नैयिक की गलती है समीचीन इस रीति से अभाव का ज्ञान अनुपलब्धि प्रमाण जन्य है बराबर अभाव का ज्ञान कैसे भी अनुपलब्धि नाम का जो स्वतंत्र प्रमाण उससे जन्य है क्या अभाव का ज्ञान इस रीति से अभाव का ज्ञान अनुपलब्धि प्रमाण जन्य है परंतु अभाव ज्ञान की उत्पत्ति में व्यापारहीन असाधारण कारण अनुपलब्धि है अनुपलब्धि से अभाव का ज्ञान होता है बीच में व्यापार मिलता नहीं है और जरूरत भी नहीं है तो भी अनुपलब्धि करण है तो बोलेंगे फिर करण कैसा जाएगा अनुपलब्धि में क्योंकि करण लक्षण क्या है व्यापार वसाधारण कारणम करण ठीक है ना क्या कहा है व्यापार वसाधारणम कारणम तो उत्तर क्या यह नियम भी को का है व्यापार वाला जो असाधारण कारण उसको करण कर दिया नियम भी किसका है, है। वेदांतियों का पीछे हो चुका है बात वेदांतियों का क्या होना है फिर व्यापार भिन्न असाधारण कारण को करण करते व्यापार भिन्न फिर व्यापार मिलता है तो भी उसमें लक्षण नहीं जाता है क्योंकि व्यापार भिन्न और जहां व्यापार नहीं मिल रहा है वहां भी कोई दिक्कत नहीं असाधारण कारण तई जो कि व्यापार नहीं है ऐसा लक्षण है अतः वेदांत मत में कोई दोष नहीं परंतु अभाव ज्ञान की उत्पत्ति में व्यापार ही असाधारण कारण अनुपलब्धि है याते अभाव ज्ञान की असाधारण कारणता अनुपलब्धि प्रमाण का लक्षण है लग गया इसलिए अभाव ज्ञान की क्या असाधारण कारणता अभाव ज्ञान का जो असाधारण कारण है उसको हम अनुपलब्धि कहते हैं वही अनुपलब्धि क्या है प्रमाण ऐसा लक्षण है होगा इतना आगे चलिए अनुपलब्धि प्रमाण के निरूपण का जितना सुख उपयोग बोलेंगे इतना बड़ा इतना विस्तार पूर्वक अनुपलब्धि प्रमाण का निरूपण किया तो जिज्ञासु के लिए इसका कुछ उपयोग है क्या नहीं है तो बोलेंगे है तो क्या उपयोग है वो दे रहे हैं अनुपलब्धि निरूपण का जिज्ञासु यह उपयोग है क्या श्रुति कहती है किंचन नानास्ती किंचन ये बता रही है ये श्रुति क्या कहती है कि यह किंचन नाना न ना कुछ भी नानात्व नहीं है श्रुति कह रही है ठीक की निह नानास्ति किंचन इत्यादि श्रुति प्रपंच का त्रायकालिक अभाव का है श्रुति क्या गति है प्रपंच तीनों का नहीं, नहीं है यह किंचन कुछ भी नानात्म नहीं एकमात्र अकेला ब्रह्म ही है तो प्रपंच का क्या हुआ? निषेध अर्थात तो प्रपंच का अभाव इत्यादि श्रुति प्रपंच का त्रायकालिक अभाव का है अनुभव सिद्ध प्रपंच का त्रायकालिक निषेध बने नहीं फिर बोलेंगे श्रुति तो कर प्रपंच है ही नहीं है हुआ ही नहीं जन्म ही नहीं हुआ उसका और दिखाई दे रहा है इसकी क्या संगति फिर और जो चीज दिखाई दे रही है उसका त्रैकालिक अभाव मानना उचित नहीं।, नहीं ऐसा कोई कहेगा तब तो देखिए अनुभव प्रपंच का त्रैकालिक निषेध बने या ते इसलिए प्रपंच का स्वरूप से निषेध नहीं करे है नियन ने ये श्रुति प्रपंच का निषेध तो कर रही है स्वरूपता निषेध नहीं है जैसे का क्या है स्वरूप है है ही नहीं उसका बिल्कुल है ही नहीं कौन पुत्र स्वरूपता निषेध है और रज्जू पर प्रतीत होने वाला सर्प उसका स्वरूप नहीं है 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 मिथ्या यह सत्य नहीं है यह निषेध है लग गया कि नहीं उस प्रकार प्रपंच का श्रुति निषेध कर रही है स्वरूपता निषेध नहीं कर रही है बाबा रे वस्तुता है नहीं किंतु दिखाई दे रहा है तुमको वो सत्य नहीं है ये बताना चाहती है कौन श्रुति निर्णय ठीक है याते प्रपंच का स्वरूप से निषेध नहीं करे किंतु प्रपंच पारमार्थिक नहीं है लग गया या ते पारमार्थिक विशिष्ट प्रपंच का त्रैकालिक अभाव श्रुति कहे है बराबर प्रपंच का अभाव है कैसा पारमार्थिक विशिष्ट प्रपंच का अभाव है कल्पित प्रपंच को मान रहे तो मानो कोई दिक्कत नहीं किंतु प्रपंच कैसा नहीं है पारमार्थिकत्व वास्तविकत्व सत्यत्व धर्म से युक्त ऐसा प्रपंच नहीं है पारमार्थिकत्व विशिष्ट प्रपंच का त्रैकालिक अभाव श्रुति क्या है लग गया इस स्थिति से पारमार्थिकत्व विशिष्ट प्रपंच का अभाव श्रुति सिद्ध है श्रुति बता रही है और अनुपलब्धि प्रमाण से भी सिद्ध है अनुपलब्धि प्रमाण से भी सिद्ध कर सकते हैं क्या प्रपंच का पारमार्थिक रूप से त्रयकालिका देखो अनुपलब्धि कैसे जो जो मतलब यदि पारमार्थिक तो विशिष्ट प्रपंच होता तो जैसे प्रपंच की स्वरूप प्रपंच की क्या स्वरूप से हो गया है तैसे पारमार्थिक प्रपंच की भी उपलब्धि होती है देखिए आरोप कर रहे प्रतियोगी का आरोप करना उपलम्ब का आरोप होता है और उपलबंध नहीं हो रहा है तब तो अनुपलंब वही करें तो धर्म से युक्त यदि प्रपंच होता तो उसी रूप से उसकी उपलब्धि उपलब्ध होता किंतु पारमार्थिक रूप से प्रपंच का उपलम्ब नहीं हो रहा है अतः पारमार्थिक विशिष्ट प्रपंच का क्या है अभाव है अनुपलब्धि प्रमाण से अभाव का निश्चय ठीक है जो पारमार्थिक प्रपंच होता तो मिल गया तो जैसे प्रपंच की स्वरूप से हो गया है। क्या स्वरूप से उपलब्धि ऐसा लगाना स्वरूप तो होता है कि नहीं कौन प्रपंच तो पारमार्थिक प्रपंच की भी उपलब्धि होती उस प्रकार प्रपंच की भी क्या होती उपलब्धि होती यदि होता तो और स्वरूप से तो प्रपंच की उपलब्धि हो जाए स्वरूपता प्रपंच दिखाई दे रहा है पारमार्थिक रूप से प्रपंच की उपलब्धि हो गए नहीं सत्यत्व रूप से प्रपंच की उपलब्धि हो गए नहीं पारमार्थिक रूप से हो गए नहीं त्रैकालाबाधित तीनों कालों में अबाधित रूप से प्रपंच की उपलब्धि किसी को भी होती नहीं है अतः त्रिकालाबाधित प्रपंच का क्या है अभाव पारमार्थिक रूप से प्रपंच की उपलब्धि हो नहीं या इसलिए पारमार्थिकत्व विशिष्ट प्रपंच का क्या है इस रीति से प्रपंच अभाव का ज्ञान अनुपलब्धि से होवे श्रुति बता रही है प्रपंच के अभाव का ज्ञान वह ज्ञान अनुपलब्धि प्रमाण से भी हो जाता है इस रीति से प्रपंच अभाव का ज्ञान अनुपलब्धि से हो गया और भी अनेक अभाव ज्ञान का और भी अनेक अभावन का ज्ञान जिज्ञासु को इष्ट है ताका हेतु अनुपलब्धि प्रमाण लग गया जी और भी और भी आ, प्रकार से अनेक आभावन का ज्ञान जितना सुख क्या है विशिष्ट है। है।, है है कि नहीं, नहीं।, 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 नहीं। है। का हेतु को अनुपलब्धि बहुत सारे अभाव जैसे प्रपंच है कि नहीं प्रपंच का क्या है पारमार्थिक विशिष्ट प्रपंच का क्या है अभाव है ठीक है कि नहीं हाँ इस प्रकार और भी वो सारे ले सकते हैं आभावन का ज्ञान ब्रह्म भिन्न कुछ है ही नहीं है यदि होता रूप से उपलब्ध होता सत्य तो रूप से उपलब्ध नहीं हो रहा है इसका मतलब ब्रह्म को छोड़कर रूप से प्रपंच नहीं एक मात्र सत्य कौन है ब्रह्म ही है लगे नहीं इति साधु विरचित वृत्ति प्रभा करे अनुपलब्धि प्रमाण निरूपण नाम षष्ट प्रकाश समाप्त लग गया इस प्रकार निश्चल दास जी महाराज उनके द्वारा विरचित वृत्ति प्रभाकर नाम के ग्रंथ में अनुपलब्धि नाम का प्रमाण छठा प्रमाण यहाँ पर प्रकाश यहाँ पर समाप्त होता है लग गया आगे जो है सातवा प्रकाश उसका विचार हम लोग कल करेंगे कल तो प्रति है ना पर ठीक है। ओम ओम Gracias.